आज आपण मान उद्देश्य एपरी गोटे औषध आलोचना करी जहाँ हृष्टपुष्ट बलिष्ठ रक्त प्रधान एवं बुद्धिमान लोकठारे रोग सृष्टि करिथाए। आज आलोच्य औषधटी हूँ बेलेडोना। प्रिय दर्शक मु डॉक्टर भवतोष मंडल आज बेलेडोना औषधर लक्षण विस्तारित भाव में आलोचना करी। प्रिय दर्शक नमस्कार। आज आपण मान उद्देश्य एपरी गोटे औषध आलोचना करी जहाँ दुर्बल रक्तहीन रोगग्रस्त एवं अल्प बुद्धि विशिष्ट लोकों ठारे रोग सृष्टि नक हृष्टपुष्ट बलिष्ठ रक्त प्रधान एवं बुद्धिमान लोकठारे रोग सृष्टि करिथाए। आज आलोच्य औषधटी हूँ बेलेडोना। प्रिय दर्शक मु डॉक्टर भवतोष मंडल आज बेलेडोना औषधर लक्षण विस्तारित भाव में आलोचना करी जहाद्वारा आपण माने गोटे रोगीर लक्षण देखु देखु जानीपर जे यही रोगीटी हेउची बेलेडोना रोगी। आउ तांकु 2-3 थर बेलेडोना 30 सेवन कराइले अति शीघ्र तांको रोग कष्ट दूर हो सुस्थ हो उठिबे। तेबे आसंतु बेलेडोना औषधर लक्षण गुड़ी को जानिबा। बेलेडोनार रोग रोगी शरीर में हठात आसे। रोगी आगुरी किसी जानीपारे नहीं। रोग आक्रमण करिबार अल्प समय मध्य तीव्र रूप धारण करे एवं विशेष विलंब न करी पुणी रोगटी हठात चली जाए। अर्थात रोगटी हठात आसी तीव्र रूप धारण करी पुणी हठात चली जावा बेलेडोनार गोटे मूल्यवान लक्षण अटे। जेपरी जड़े सुस्थ लोक शरीर में हठात प्रबल ज्वर आसी अल्प समय मध्य रोगी शरीर में अति उच्च ताप प्रबल मुंड बथा शरीर बथा मुंड भीतर दपदप करवा शरीर में भीषण जलापोड़ा अनुभूति आखि मुह लाल इत्यादि लक्षण देखा देवा परे पुणी ज्वर हठात चली जाए। कौन से पुराणा ज्वर रे बेलेडोना उपयोगी नुहे। रोगी शरीर जो अंश कंथा बा कपड़ा द्वारा ढांकी थाए से स्थान में झाड़ बाहर। शरीर डाहाण दिग मस्तिष्क स्नायु एवं विभिन्न ग्लैंड आदि उपरे बेलेडोनार प्रधान क्रिया। शरीर समस्त जंत्र जेपरी मस्तिष्क लिभर लंग्स टॉन्सिल्स इत्यादि रे प्रबल बथा हुए। बथा जेउठारे हेउना कहीं बथा सहित उच्च ताप निश्चित भाव में रहिबो। आक्रांत स्थानटी लाल हो जाए फुली जाए दपदप करे। हाथ देले स्थानटी गरम मन हुए एवं निआरे पुड़िला परी जलापोड़ा हुए। मुंड ओजनिया लगे। मुंड तल कले मुंड बुलेई दिए। ज्वर बथ बागी टॉन्सिल बा अन्य जेकोसी ग्लैंडर प्रदाह पेट बथा मुंड बथा चक्षु प्रदाह इत्यादि रोग जहाँ थाउना कहीं जदि रोग हठात आसे हठात जाए अल्प समय मध्य रोग तीव्र रूप धारण करे तेबे रोग कौन अच्छी तार नाम विचार न करी समलक्षण मते बेलेडोना 30 दिन को 3-4 थर 2 ठोपा लेखाए सेवन कले बहुत शीघ्र शरीर उच्च ताप भीषण बथा जड़ापोड़ा दपदप करवा इत्यादि समस्त लक्षण अति शीघ्र दूरीभूत हो रोगी पुणी पूर्वर सुस्थ शरीर फेरी पाइबे। प्रिय दर्शक जदि आमर यही भिडियोटी आपण मानकु भल लगी थाए एवं अधिकरु अधिक रोगी को सुस्थ करने को चाहती तेबे यही भिडियोटी को लाइक और शेयर करंतु। आउ आपण आम चैनल नूतन दर्शक होइतिले परवर्ती भिडियो गुडी को पाइबा पाई चैनल टी को सब्सक्राइब करंतु। धन्यवाद।